हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त तुलसी राजपूत स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने चैनल हेल्थ विद तुलसी में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ऑरेंज, जिसे हम हिंदी भाषा में संतरा भी कहते हैं, हमारी सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है। संतरा हमें बहुत सी बीमारियों से दूर करता है। संतरे में बहुत से पोषक तत्व होते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको संतरे के कुछ ऐसे ही फ़ायदे बताने जा रही हूँ जिनको अपनी लाइफ में अपनाकर आप अपनी लाइफ को हेल्दी बना सकते हैं। दोस्तों, हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप इन टिप्स को अपनी लाइफ में अपना पाएँ और अपनी लाइफ को हेल्दी बना सकें। दोस्तों, अगर आप दिल से संबंधित किसी बीमारी से परेशान हैं तो आपको रोज़ एक संतरे का सेवन करना चाहिए। रोज़ एक संतरे का सेवन करने से आपकी दिल से संबंधित सभी बीमारियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों, अगर आपकी आंखों में जल्दी थकावट महसूस होती है, पानी आने लगता है या दर्द होता है तो आपको रोज़ एक संतरे का सेवन करना चाहिए। रोज़ एक संतरे का सेवन करने से आपकी आंखें स्वस्थ हो जाएंगी और इनमें ना तो थकावट महसूस होगी, ना दर्द होगा और ना ही पानी आएगा। दोस्तों, अगर आपको बार बार बुखार आता रहता है तो आपको रोज़ एक संतरे का सेवन करना चाहिए। और यदि किसी को बहुत ज़्यादा बुखार हो रहा हो तो संतरे का जूस निकाल कर पीना चाहिए। इससे शरीर का तापमान तुरंत कम हो जाता है और मुंह का बिगड़ा हुआ स्वाद भी ठीक हो जाता है। अगर आपको दांतों और मसूड़ों में दर्द रहता है तो आपको रोज़ एक संतरे का सेवन ज़रूर करना चाहिए। अगर किसी को बहुत ज़्यादा पेट दर्द हो रहा हो तो संतरे के रस में एक चुटकी हींग और काला नमक मिलाकर पीने से पेट दर्द में तुरंत आराम मिल जाता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी होती है तो आपको संतरे का सेवन करना चाहिए। इससे आपकी खांसी कम हो जाएगी और आपको खांसी में जल्दी निजात मिल जाएगा। अगर आपके शरीर में कमज़ोरी है, आपको शरीर में कमज़ोरी महसूस होती है तो आपको संतरे के जूस का नियमित रूप से सेवन करना चाहिए। इससे आपका शरीर तंदुरुस्त बनेगा। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि संतरा हमारी सेहत के लिए कितना लाभदायक है। दोस्तों, इन टिप्स को आप अपनी लाइफ में ज़रूर अपनाएं और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर वीडियो पसंद नहीं आई तो डिसलाइक भी करें, क्योंकि आपके लाइक और डिसलाइक दोनों से ही अपने मोटिवेशन मिलती है। थैंक यू दोस्तों।